गैस, अगर आप खांसी से परेशान हैं और आप आयुर्वेदिक पे विश्वास रखते हैं तो यह आयुर्वेदिक नुस्खा आप लोगों के लिए है। आपको किसी आयुर्वेदिक दुकान से सीतोपलादी चूर्ण लाएं और उसे आधा चम्मच शहद में मिला के सुबह शाम चाटें। इससे आपकी खांसी में सुधार होने लगेगी। और गैस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में बताएं और ऐसे हेल्थ टिप्स वीडियो के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।